Subscribe and press the bell icon for latest update. विजय माल्या को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि भारत के भगोड़े कारोबारी विजय माल्या को एक और बड़ा झटका लगा है। उनकी किंगफिशर एयरलाइंस ब्रिटेन में एक केस हार गई है। इसमें उन्हें कंपनी को $9 करोड़ यानी कि करीब 580 करोड़ रुपए क्लेम के तौर पर देने को कहा गया है। यह केस अब बंद हो चुकी किंगफिशर एयरलाइंस से जुड़ा था। उल्लेखनीय है कि 62 साल के माल्या की कंपनी के खिलाफ सिंगापुर की BOC एविएशन नाम की कंपनी ने दायर किया था। खबरों के मुताबिक मामला 2014 का है। तब किंगफिशर ने BOC से कुछ प्लेन लीज पर लिए थे। BOC एविएशन और किंगफिशर एयरलाइंस के बीच का यह मामला लीजिंग एग्रीमेंट को लेकर था। किंगफिशर और BOC एविएशन के बीच 4 प्लेन को लेकर डील हुई थी, जिसमें से 3 डिलीवर किए जा चुके थे। बता दें कि माल्या पर भारतीय बैंकों का 9,000 करोड़ रुपए बकाया है। BOC एविएशन सिंगापुर और BOC एविएशन आयरलैंड ने इस मामले में किंगफिशर एयरलाइंस और यूनाइटेड ब्रूवरीज का नाम लिया था। यूनाइटेड ब्रूवरीज में भी माल्या की बड़ी हिस्सेदारी है। SPN 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट।